ये 30 मिनट्स और लगा रहेगा। ये बॉबी भाई बाल काटने लगा। मेरे से कटवाने के बाद अब बाल काटने लग गया। तेरी यही लड़की औकात से है। ब्रेकअप होने के बाद बाल काटने लगा। फालतू की बात मत करे, काम बता। ये चल लड़की जल्दी इसको मेरा ताना फेशियल मार कर रही दे, है। अगले हफ्ते शादी है मेरी। अच्छा वो तो मैं कर लड़की दूंगा, लेकिन फेशियल मुझे एक बात कराने बताओ, आई है। चक्कर के चक्कर में मुझे क्या छोड़ा था? अबे भाई तुझे इसलिए चक्कर छोड़ा बोल था रहा है क्योंकि जिससे लड़की। मेरी शादी हो रही ना वो बहुत पैसे वाला है और तू तेरी औकात देख ले। पैसे के पीछे लड़कियां हाँ मरती वो है सब भाई, ठीक ये है, ला तो पेमेंट कर दे हकीकत पहले। है। पैसे तो काम होने के बाद दूंगी। अबे चोर, मुझे तेरे पेमेंट पे भरोसा नहीं, तू पहले पेमेंट कर। पेमेंट करवा के मानी बॉबी भाई। हो गया। हो गया, चल अब निकल, तेरी शादी कैंसिल हो गई है। अबे ऐसे कैसे कैंसिल हो गई है? वो ऐसे कि तेरा होने वाला पति तो है बैठा हुआ। ये बॉबी भाई